जो हिदायत पैगंबर लेकर आए हैं उसकी असल, उसकी बुनियाद, उसकी हकीकत मेरी फितरत के अंदर पैवस्त है। यानी खुदा ने मेरे अंदर ये शऊर रखा हुआ है कि जिसकी बुनियाद पर खुद पैगंबर की हिदायत जब मेरे सामने आती है तो मैं उसको कबूल करता हूँ। क्यों कबूल करता हूँ? इसको कुरान मजीद ने दूसरी जगह पे बताया, फितरतल्लाह अल्लती फतर अन्नास अलैहा। यानी ये जो दीन है, ये जो हिदायत है, ये जो निजाम फिक्र तुम्हें दिया जा रहा है, ये तुम्हारी फितरत के ऐन मुताबिक है। और फिर इसी चीज को बयान किया अल्लाह ताला ने, और जहां पर ये कहा कि यही चीज है जो तुम्हारे अंदर इल्हाम कर दी है, वनफ्सिम वमा सव्वाहा फअल्हमहा फुजूरहा व तक़वाहा। इल्हाम कर दी गई है, तुम्हारे अंदर ये चीज बिल्ट इन मेमोरी के तौर पर मौजूद है, पैवस्त है। इसको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक रिवायत में भी बयान किया कि हर इंसान जो पैदा होता है वो इस्लाम पर पैदा होता है, वो इसी फितरत पर पैदा होता है, लेकिन ये बाद में उसके इर्द गिर्द का माशरा और माहौल और आबा है जो उसको यहूदी नसरानी बना देते हैं।